Hello friends, welcome back to the Prepzone Challenger series. I know I've been absent for the last 2 days because I've been traveling and I did not have access to my whiteboard and the marker. So, but yes, without fail, I just reached today afternoon to my place and today we'll be resuming with our much awaited Prepzone Challenger series. जो बच्चे नए हैं इस सेम प्लेलिस्ट में आपको 8 वीडियोस मिल जाएंगे विद 8 डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स ऑफ फंक्शंस एंड ग्राफ्स. एक बार अटेम्प्ट कर लो. काफी छोटे छोटे क्वेश्चन हैं, हर क्वेश्चन में आई एम ट्राइंग टू टीच यू समथिंग न्यू. तो शुडंट टेक यू मोर देन 10 मिनट्स टू वॉच द लास्ट 8 वीडियोस के जो भी मेजर कॉन्सेप्ट्स है. डू हैव अ लुक. ऑल्सो फेसबुक पे आरसी ऑफ द डे चल रहा है, उसको डेफिनेटली अटेम्प्ट करो, अपना आंसर भी लिखा करो और जो भी डाउट्स हो आस्क इन द ग्रुप इटसेल्फ. ग्रुप में वी हैव स्टेलर स्टूडेंट्स हु आर परफॉर्मिंग रियली गुड, सो आई एम श्योर दिस अमेजिंग पीयर ग्रुप वुड हेल्प यू सॉल्व योर डाउट्स. So yeah, that's pretty much. And today we will be solving one very interesting concept of algebra. We'll be learning how to apply the concept of algebra to deduce and to basically reduce the higher powers of any polynomial and how can we very quickly solve questions of algebra. So yeah, let's very well move on to the next question, which is question number 9 for the day. And here's the question. The question says x is a real number. This means x belongs to the set of real numbers. And the equation which is given to you is x cube plus 4x minus 8 is equals to 0. This is given to you. अब question में पूछा क्या है? पूछा ये है कि भाई x to the power 7 plus 64 x square की value क्या है? And ये 5 options given है. मतलब आपको given सिर्फ x cube है और आपसे पूछ रहा है सामने वाला कि भाई x to the power 7 plus some 64 x square की आप value निकालो. So, give it a thought. Video को अभी pause करो. Attempt the question. Answer क्या आता है? Mention करो. And कितना time लगा? End of your approach. Do mention it in the comment box and then we will have a look at the solution. Yes, guys. So, I'm sure you all would have already attempted the question. क्या answer आया मुझे बता दो. मैं solution करूँ उससे पहले, guys, जिन लोगों ने भी channel को subscribe नहीं किया है, subscribe कर लो. ऊपर एक bell icon आ रहा होगा, सिर्फ उस पर एक second पे click करना है. इससे तुम्ही लोगों का फायदा है. जो भी next videos आएगी, you will be able to have a notification of any video which will be uploaded by me or the team. So do subscribe to the channel and like to the video, so that it also helps us and the mentors to continuously work towards the common goal. Now, yes, इसका देखो guys, इसमें simple से दो steps होते हैं. एक स्टेप है कि जो इक्वेशन आपको गिवन है, राइट, उसकी मैक्सिमम पावर क्या है? उसकी मैक्सिमम पावर है एक्स क्यूब, राइट. एक्स क्यूब मैक्सिमम पावर है. सो आई रिपीट दिस इन इंग्लिश एज वेल फॉर द स्टूडेंट्स फ्रॉम साउथ इंडिया हु आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड हिंदी. कि फर्स्ट पार्ट इज आइडेंटिफाई द मैक्सिमम पावर ऑफ द इक्वेशन दैट इज गिवन इन द क्वेश्चन, एंड सेकेंड पार्ट इज आइडेंटिफाई द मैक्सिमम पावर ऑफ द टर्म दैट यू नीड टू फाइंड आउट इन द क्वेश्चन. सो यू एसेंशियली नीड टू फाइंड दिस एक्सप्रेशन. तो इसमें मैक्सिमम पावर कितनी? एक्स टू द पावर 7 है. सो आई एम राइटिंग दिस एक्स टू द पावर 7. और गिवन क्या है? जो गिवन इक्वेशन है उसमें गिवन है एक्स क्यूब की मैक्सिमम पावर गिवन है. तो इसका सीधा सा फंडा है, जो पूछा है उसको जो इक्वेशन गिवन है उसकी टर्म्स में एक्सप्रेस करने का ट्राई करने का है. आई रिपीट इन इंग्लिश. द मेन आइडिया इज दैट यू हैव टू एक्सप्रेस बी इन टर्म्स ऑफ ए, विच मीन्स whatever you need to find out, उसका जो maximum power है, that you need to express in terms of the equation that is given to you in the question. So I'll say x to the power 7 को x cube की terms में represent करना है. कैसे करोगे? मुझे पता है x to the power 7 x cube का अगर मैं whole square करूँगा तो इससे मुझे x to the power 6 मिल जाएगा. But here we have x to the power 7, right? So I will have to multiply this equation with x. Only then I can get this equation right. Only then this is x to the power 7 and this is x into x to the power 6, which is x to the power 7. अब इसको मुझे बस थोड़ा सा simplify करना है. I know that this equation is given, which means x cube की value कितनी है? 8 minus 4x है, right? मैंने इसको right hand side ले गया. So this is 8 minus 4x whole square. Simple सा किया मैंने अभी. सिर्फ इसको बहुत ही easily मैं solve करूँगा. ये क्या है? This is a minus b whole square, a square plus b square minus 2ab. 2ab कितना होगा? 16 4 64, 64x, right? ये value है. इसको थोड़ा सा लेट्स सिंप्लीफाई. ये क्या हो गया आपका? दिस बिकम 64x प्लस 16x क्यूब माइनस 64x स्क्वायर, राइट. दिस इज x टू द पावर 7. आपसे पूछा गया, आपसे पूछा x टू द पावर 7 प्लस 64x स्क्वायर.
तो 64x² को मैं लेफ्ट हैंड साइड ले जाऊंगा, सो क्या बनेगा, x टू द पावर 7 प्लस 64x² इज इक्वल्स टू 16x³ प्लस 64x। बट मुझे पता है कि सारे आंसर्स इंटीजर है, राइट, विच मीन्स आई हैव टू गेट रिड ऑफ दिस x वाला टर्म। तो मैं क्या करूंगा, मैं इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दूंगा। ये क्या हो गया, ये मेरा 16 कॉमन लिया, अंदर क्या बचा, x³ प्लस 4x। नाउ फ्रॉम द इक्वेशन इट इज गिवन दैट x³ प्लस 4x का वैल्यू कितना है, 8 है। सो आई विल सिंपली पुट 16 इंटू 8, ये कितना हो गया आपका आंसर, 128। सो आंसर विल बी सी। आई विल रिपीट, दिस मेथड इज कॉल्ड एज द मेथड टू रिड्यूस द हायर पावर्स ऑफ एनी पॉलिनोमियल इंटू स्मॉलर पावर्स, पावर्स विच आर गिवन टू यू इन द क्वेश्चन। तो मैंने क्या किया, एक्स टू द पावर 7 पूछा है, एक्स क्यूब वाली टर्म गिवन है क्वेश्चन में, सो आई रोट एक्स टू द पावर 7 एज एक्स इंटू एक्स क्यूब द होल स्क्वायर। दिस वॉज द हीरो लाइन ऑफ दिस क्वेश्चन, इसको मैं बोलूंगा हीरो लाइन, ठीक है। अगर ये समझ गया तो पूरा क्वेश्चन हो जाएगा। बस फिर तो मैंने सिंपली सिंप्लीफाई किया एंड बहुत ही ईजिली मैंने सॉल्व कर दिया, राइट। सो इफ यू सी दिस वॉज सॉल्वेबल विद इन 30 सेकेंड्स इफ यू नो हाउ डू यू डिड्यूस, एंड दिस मेथड विल बी एप्लीकेबल टू ऑल द क्वेश्चन जहां पर इस तरीके की चीजें पूछते हैं। ये कैट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, सो यू कैन ऑल्सो नोट इट डाउन इन योर नोटबुक्स। आई थिंक दिस क्वेश्चन वॉज ऑल्सो आस्क्ड अ कपल ऑफ टाइम्स इन अदर कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन एज वेल, सो दिस इज एन इंपॉर्टेंट थिंग। एंड डू शेयर योर फीडबैक एंड शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स सो दैट वी ऑल कैन लर्न टुगेदर। थैंक यू एंड हैव अ गुड डे।